ऐ अल्लाह ऐ हमारे ऐ कौनो मकान के मालिक हम तेरी बारगाह रहमत में दुआ के लिए हाथ उठाए हुए हैं हम पर करम फरमा अल्लाह हमारे बुजुर्गों ने तेरे नाम और तेरे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु सल वसल्लम के नाम लेवाओं के लिए बर्र सकीर में सरजमीन के लिए बाबा कौम जम की क्यादत में बेहिसब कु दी हैं हमारी इस सरजमीन पाक को कयामत तक आबाद रखना हमें नफरतों की आग से बचा ले हमें बाहमी मोहब्बत और खुलूस की दौलत अदा फरमा हमारी गलतियों को माफ फरमा हम अपने गुनाहों से तोबा मांगते हैं हमारी तोबा कबूल फरमा ए अल्लाह पूरा मुल्क खास तौर पर ये मासूम बच्चे तेरी बारगा रहमत में दुआ के लिए हाथ उठाए हुए हैं ए अल्लाह इन मासूम बच्चों की दुआओं के तोफैल इस सरजमीन पाक को आने वाली नस्लों के लिए महफूज और मुबारक कर दे एल्लाह इन मासूम बच्चों की दुआओं के तोफैल हमारे मुल्क को अमन का गहवारा बना दे ए अल्लाह दुश्मनों के शर से हमें महफूज रख हमारा ये परचम हमारा ये प्यारा परचम इज्जत और कामरानी के साथ रहती दुनिया तक सर बुलंद रखियो ए अल्लाह अपने और करम से और अपने फजल से इस सरजमीन पात को मादनियात और कुदरती वसाइल से मालामाल फरमा दे ए, ए हमारे परवरदिगार पाकिस्तान के हर शहरी का दिल ताब गोहबंदी और फिर परस्ती के घनाओने ख्याल से पाक हो और वो हर फिर और हर तबके के भाइयों के साथ मोहब्बत आशती और अमन सुकून के साथ रहे ए हम सबको हलाल की रोजी हासिल करने की तोफीक फरमा